अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूअर्स। माशाल्लाह जावे परिंदे का शौक़ करें जी। ब्रीडर परिंदा है। आज 18 तारीख चौथा महीना सन 2024 ताज़ा कलेपा है जी। बहुत ही आला चीज़ है। वाइट आइज़ में है, पीली नोक नली में है। सबसे पहले आप इसका फेस का शौक़ कर लें करीब से। माशाल्लाह ये दूसरी तरफ से फेस और आइज़ का शौक़ कर लें। पलों का शौक़ करें जी। बहुत ही लंबे पलों में गोल घेरे वाला पल्ला है इसका। ये दूसरा पल्ला शौक़ करें, बिल्कुल पूरे पलों में माशाल्लाह। ये नलियों का शौक़ कर लें। चौरस नली है, हल्की चंडियाँ हैं मामूली सी, लेकिन गुडा वगैरह नहीं करता, बिल्कुल साफ। और ये तेल का शौक़ कर लें जी। दुम का बिल्कुल बांध जोड़ में है जी। मसाला